أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ من حده الفاضلون ولا يحصي نعمة المعطون ولا يؤدي حقه المجتهدون فترى الخلائق ونشر الرياح برحمته ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم محمد वजू किया
مسئلہ اتنا حساس ہے تو حجت بھی ہر ہر مقام کے اوپر بتائی گئی. تو انہی اخبار کا ایک سلسلہ جس کا رب آج کی مجلس میں لاتے ہیں وہ کیا ہے؟ کائنات کے رسول تشریف فرما ہے. ایک زانوں پر حسن ہے, دوسرے زانوں پر حسین, دونوں بچوں کو پیار کر رہے ہیں. جتنے میں جبرائیل آتے ہیں اور آنے کے بعد سوال کرتے ہیں, یا رسول اللہ ان دونوں میں سے آپ کو کون زیادہ عزیز ہے؟ کیا جواب دیتے رسول اللہ؟ کہا جبرائیل سے اولاد ہونا اکبر ہونا, ہماری اولادیں ہمارا کلیجہ ہے, ہمارا جگر ہے. تفریق نہیں کی حسن اور حسین, اولاد ہونا اکبر ہونا, ہماری اولاد ہے, ہمارا جگر ہے. کہا یا رسول اللہ آپ کو اتنی محبت ہے؟ ہم سے اتنی محبت ہے. کہا آپ کو پتا ہے آپ کی امت آپ کے بعد ان کے ساتھ کیا کرے گی؟ کہا جبرائیل کیا ہوگا؟ کہا یا رسول اللہ ایک کو زہر قبا سے شہید کیا جائے گا, دوسرے کو تیغ جفا سے شہید کیا جائے گا. اب جیسے یہ بات سنی, اب یہ بات سننی تھی, کائنات کے رسول نے گریا کرنا شروع کیا. اور عجیب جملے یہاں پر ارشاد فرمائے. سب سے پہلے جو کائنات کے رسول کی زبان سے جملہ نکلا وہ کیا ہے؟ یؤمنون بی, مجھ پر ایمان رکھیں گے, میری شفاعت کی امید رکھیں گے. یقتلون اولادی, اور میری اولاد کو قتل کریں گے. یعنی کہاں پر جا کر توجہ کیجیے گا, عزیزان گرامی, کہاں پر جا کر کائنات کے رسول نے جگایا ہے؟ اگر تم زندگی میں, عام زندگی میں اگر کسی سے امید رکھتے ہو تو اس کے گھر والوں کو اذیت نہیں دیتے. اگر مجھے آپ سے کسی کام کی کوئی غرض ہے, صاحب یہ کام چاہیے, صاحب جو ہے وہ میرا فلاں کام کر دیں گے, تو کیا میں آپ سے بگاڑوں؟ عقل سلیم اس بات کی اجازت دیتی ہے میں آپ سے بگاڑوں گا, آپ سے تعلقات خراب کروں گا, آپ کے گھر والوں کو اذیت دوں گا؟ رسول فرما رہے کہ یہ امید رکھتے ہیں کہ میں ان کی شفاعت کروں اور میری اولاد کو اذیت دے دیں, میری اولاد کو قتل کریں گے. جبرائیل کہتا ہے یا رسول اللہ ایسا تو ہوگا, گریا کرنے لگے, بچوں کو اور پیار کرنے لگے, اپنے سینے سے چپٹا لیے. اس کے بعد جب جبرائیل نے یہ حالت دیکھی کہ کتنی شدید کیفیت رسول کے اوپر طاری ہوئی ہے, اب رسول کو صبر دے گئے جبرائیل, بات جملہ تبدیل کر, رسول کو صبر دے رہا خود خدا. جبرائیل ایک مرتبہ آسمان کی طرف گئے اور پھر نازل ہوئے اور کہا کہ نحن نقص علیک احسن القصص, سورہ یوسف کی آیت تھی, ہم آپ کے لیے نقص علیک, علیک ہم کہتے ہیں السلام علیک, آپ پر سلام. کہتا ہے نحن نقص علیك احسن القصص, اے حبیب ہم تمہیں بہترین قصہ سناتے ہیں. پورے قرآن کا سب سے بہترین قصہ جناب یوسف کا قصہ نازل کب ہو رہا ہے؟ جب رسول کا دل دکھی ہے, جب رسول غمزدہ ہے, رسول کو صبر دینے کے لیے یہ سورہ نازل ہو رہی ہے. اب سورہ یوسف کا رب امام حسین سے پتہ چل گیا, سورہ یوسف کا رب امام حسین سے کتنا زیادہ مضبوط اور گہرا کبھی ہے. نحن نقص علیک احسن القصص, اب نازل ہو رہا سورہ یوسف احمد مرسل کے دل کی تسکین کے لیے پروردگار عالم آیت اتار رہا ہے. بہترین قصہ
رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. और मैंने ख्वाब देखा, पूरी तवज्जो रखिएगा यहाँ पे, ख्वाब क्या देखा? मैंने देखा 11 सितारे और सूरज और चांद, राई को हम ली साजी थी। मैंने देखा कि वो सब मुझे सजदा कर रहे हैं। अगर जो के समान है तो यहाँ पर आपकी खिदमत में कुत्ता पेश कर पाऊ। क्या कहा? अभी ख्वाब की ताबी नहीं आई है, जाहिर आया है। 11 सितारे, चांद और सूरज मुझे क्या कर रहे हैं? सजदा कर रहे। ये यूसुफ है जिसे सजदे करते हैं सितारे, जिसे चांद और सूरज करते हैं सजदा, ये है यूसुफ। और हदीस इनके साथ जो होगी आपके सामने पड़ेंगे, उसके अंदर क्या है? माँ अलग कुछ समान मौनिया वला शम्स मुज़िया वला कमर मुनीरा वला फलक यदरू वला बहर यजरी वला फुलक यसरी इल्ला फी मुहब्बत हाउलाए खमसत लज़ीन ताक़ा के साथ। तो ये आते हैं फर्क क्या है यूसुफ और वाले मोहम्मद में? यूसुफ वो है कि जिसे चांद और सूरज और सितारे अपनी खिलकत के बाद सजदा करें। आले मोहम्मद वो है कि जबकि वजूद की बरकत से, जबकि नूर की बरकत से चांद और सूरज और सितारों को देखो इस किस्से को अपने
संजीव भाई है, बाप कह रहे बेटी को तेरी मुसुम इस किस्से को अपने भाइयों को मैं सुनाना। हुआ क्या, भावना जी ने यह बात सुन दी और जाने के बाद भाइयों को बता दी यूसुफ ने ऐसा पाप देखा है और याकूब ने कहा कि भाइयों को यह किस्सा मत सुना। अरे की बात है, भावना जी ने बाप बता दी। अब जैसे ही बताई तो फौरन से हसन पैदा हुआ भाइयों के दिलों में। इसका मतलब यह कि वो मकाम तो जो मकाम मकाम इब्राहिम था हसन कहां पर है। बीते जनाब इब्राहिम ने क्या कहा था, अतम्मा हुन्ना, जब इब्राहिम ने इम्तिहान को मुकम्मल किया आला इन्नी जाहिलो का लिन्ना से इमाम, हम तुम्हें लोगों का इमाम बना ले। इब्राहिम ने देखा मनसब इतना बड़ा है तो फौरन से तमन्ना की, मंजूर सोबरियत थी क्या, मेरी सोबरियत लेकर आया। अब ये भूल गया, इससे कहे तो क्या कहे, कहता है कि मैंने उसको
السلام عليك يا عبد الله मतलब ऐसी उम्मीद नहीं करना चाहता वो मट्टी उठा के देगी उसने जाकर वही मट्टी अपने बच्चे को खिला दी दो दिन के बाद बच्चा शफाया हो गया आप
कि इसराइल का मिनिस्टर को ये बात कह रहा है कि हम मसीहा का इंतजार कर रहे हैं, वो आके शिफा देगा और हम शिफा दाताओं को बैठकर काफिल हैं। खुदा की कसम आप मजलिस से उठे और जब मसाइब आए के चंजुमले आपकी आंखों में आंसू होंगे, उस आंसू को आपने मुंह पर फेर लिए, ये शिफा के लिए काफी। ईदे सो गए उसके बाद मुश्किल का बड़ा अंदेशा है, मगर पढ़ता हूँ सुरमे काफी किताबें काफी आठवीं जी हमारा पूरा दिन रिवायत सही उस सनद रिवायत है। उलमा ने इसकी सनद होती है ना तरीक होती है, फला ने फला से बयान किया, फला ने फला से बयान किया, इस तरीके से यह हदीस हम तक पहुंची। सारे रावी सिका है, मुतबर रहा है। छठे इमाम की खिदमत में एक शख्स आया, बोला जो मैं माफी है इसके रावी नकल कर रहे छठे इमाम से, छठे इमाम मीना के मैदान में, मीना के मैदान एक शख्स है जिसका नाम है ज़ियादे असफर, हदीस पूरी बयान नहीं कर रहा, उसका एक टुकड़ा बयान कर रहा। ये आया छठे इमाम की खिदमत में, पानी के बाद का मैं बहुत गुनहगार, बहुत गुनहगार, मगर यमन रसूल ना उन तमाम गुनाहों के बाद ऐसा लगता है कि मैं हलाक हो जाऊंगा। फज़नंतु अन हलतु, मैं ये गुमान करता हूं कि मैं हलाक हो जाऊं। मगर उसके बाद जब आपकी मोहब्बत का तसव्वुर आता है तो फिर वो उम्मीद झाग जाती है। मेरे तो उम्मीद झाग जाती है, आप क्या फरमाते हैं? अगर आपकी मोहब्बत का तसव्वुर आता है उम्मीद झाग जाए। एक जुमला कहूं, एक बंदा बिल्कुल ठीक है ना, तो मेरी दवाई ने अगर उसके उसको कुछ और ठीक कर दिया तो कमाल क्या किया। जो उसको तो आखिरी सांस ले रहा हूं ना, अगर दवा उससे खड़ा करते ना तो कमाल है। जिसके सारे अमल ही अच्छे हैं उसे आए मोहम्मद तो बचा लिया तो क्या कमाल किया। कमाल तो वो है कि दो दिन में आकर उसे निकाल लिया। ये कमीनी है, अगर ये और
आई जब आती है इस दुनिया का तो इनके तवस्सुल से आती है। बस जिस मुद्दे की तरफ था वहीं पर वापस पलटो और गुफ्तगू का इंतजाम किया। आपने देखा सूरह यूसुफ क्यों नाजिल हो रही है? रसूल के दिल को तस्कीन देने के लिए। अब सूरह यूसुफ को जाइए और पढ़िए, आपको पूरी आजादारी समझ में आ जाएगी। वो कौन है कि जो याकूब के ऊपर एतराज कर रहे हैं जब याकूब रो रहे हैं? वो वही है कि जिन्होंने अपने हाथों से यूसुफ को कुएं में डाला था। वो क्या कह रहे हैं? अल्लाह को तबका हुआ नस्कुर यूसुफ असाल दखुल मगर हालिकी। बाबा यूसुफ को कितने याद करेंगे आप? यहां तो मरीज हो जाएंगे या हलाकत पाएंगे। अरे यूसुफ को तुमने खुद अपने हाथों से कुएं में डाला था। यहां पर कौन एतराज कर रहा? वही जिसने अपने हाथों से यूसुफ को कुएं में डाला, वही लोग एतराज कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं? जनाब याकूब क्या कर रहे हैं? जनाब याकूब के लिए कर रहे हैं। और क्या कह रहे हैं? फसाबुल जमील, सब्र करूंगा मैं। क्रिया कर रहे हैं क्या? सब्र करूंगा मैं। समझ तो किया। बस इसी से मुतसिल आखिरी रिवायत आपकी जरूरत है। रहा एक तरह दूर पढ़ दीजिए मोहम्मद Allah'a emanet.
ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي عقاب ينقلبون فرد الله الحسنى ومضى على محمد كما في سبالته وبلاد गिरिया करने के लिए खुदा की जितनी मुश्किल आते हैं उन सबको तो आसान फरमा दे परवरदिगार तुझे वास्ता हुसैन के अली अकबर का इन्हें अपने बच्चों की खुशियां देखना नसीब फरमा परवरदिगार उस वर्षे अल्लाह पर कभी मुफरत आंसू देने के लिए खुदा इतना तो कर दे कि हमारे आंसुओं को रुमाल ज़हरा ने छिपा इनायत फरमा उन जमाने के इमाम इमाम जमाना को हमारे इन आंसुओं को उनके दिल की तस्कीन का जरिया बना दे परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का ज़हूर इमाम ज़माने में ताजील फरमा हम सबको क्या मानो अच्छा में शुमार फरमा